टू माय चैनल। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं लॉरियल पारिस की टोटल रिपेयर 5 हेयर सीरम के बारे में। तो ये है इसका आउटर पैकेजिंग एंड ये इसका इनर पैकेजिंग। ये 80 ml का बॉटल है प्लास्टिक का। इसका जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। आप जब हेयर पे लगाओगे तो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लगेगा आपकी हेयर। एंड इसका जो प्राइस है 299 है। इसके पीछे इसका